हेलो एवरीवन, वेलकम टू फार्मारॉक्स यूट्यूब चैनल। फार्मारॉक्स के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल पे आपका स्वागत है। इन टुडेज वीडियो लेक्चर वी विल स्टडी इन डिटेल अबाउट द ड्राई कफ। तो ड्राई कफ की जिसको हम हिंदी में सूखी खांसी भी कहते हैं। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सूखी खांसी, तो सूखी खांसी की जिसको ड्राई कफ कहते हैं वो होने के कारण, रीजंस जिसको हम कहते हैं कोजेस, देन the sign and symptoms and medicines which are used to treat this dry cough will study in detail about this lecture। तो ये लेक्चर में हम जो सूखी खांसी होने के कारण उसके साइन एंड सिम्टम्स और कौन सी मेडिसिन से हम ये कंडीशन को ट्रीट कर सकते हैं वो सभी को हम डिटेल में जानेंगे ये वीडियो लेक्चर में। सो be updated with the pharma knowledge. For that, subscribe the channel and press on the bell icon and never miss any video of Pharmarox। Pharmarox का मोबाइल एप्लीकेशन अब अवेलेबल है। तो अगर आप एंड्रॉयड यूज़र है तो गूगल प्ले स्टोर पर से ऐप मिल जाएगी, एंड अगर आप एप्पल आईफोन यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, तो ज़रूर से डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए एंड डाउनलोड करिए ऐप फार्मारॉक्स। वहाँ पे आप एक्सेस कर पाओगे स्टडी मटेरियल की जो हमारे पीडीएफ है, पीपीटीज है वीडियो लेक्चर के कि जो पीडीएफ स्टडी मटेरियल, एज वेल एज द फार्मारॉक्स स्टडी मटेरियल इन प्रिंटेड वर्जन, एज वेल एज द ऑनलाइन टेस्ट सीरीज एंड video lecture for GPAT, NIPER, DIN, pharmacist exam. So get this all facility on the app Pharmarox, Android application as well as Apple iPhone app. Get the link in description box. तो सबसे पहले कि ड्राई कफ, व्हाट इज अ ड्राई कफ, सूखी खांसी क्या है। तो अ ड्राई कफ इज ए कफ दैट डज नॉट प्रोड्यूस एनी म्यूकस और फ्लेम। तो ये पॉइंट आपको खास याद रखना है कि ड्राई कफ कि जैसे नाम ही है कि ड्राई, कि वैसे जो कफ होता है उसके अंदर प्रेजेंट होता है म्यूकस और जो हम कहते हैं फ्लेम, बट जो ड्राई कफ होता है डज नॉट प्रोड्यूस एनी म्यूकस और फ्लेम, मीन्स अ कफ विदाउट म्यूकस। ऐसी कंडीशन कि जिसके अंदर कफ कंडीशन तो प्रोड्यूस हो रही है, खांसी आ रही है आपको, बट सूखी खांसी आ रही है, और जिसके अंदर कोई भी म्यूकस जो है वो प्रेजेंट नहीं है, देयर इज नो म्यूकस और कफ विदाउट द म्यूकस, दैट कंडीशन इज कॉल्ड ए ड्राई कफ। तो उसका एक्सप्लेनेशन हम जाने हिंदी के अंदर, तो सूखी खांसी एक ऐसी खांसी है कि जो किसी भी बलगम या कफ का उत्पादन नहीं करती है। कि यूजुअली जब आपको कफ होता है तो कफ के दौरान बलगम कि जिसको हम कहते हैं यूजुअली म्यूकस और फ्लेम वो प्रोड्यूस होता है। कि वो कफ कैसा होता है, वेट होता है एंड कंटेंस द PHLEGM की जिसको हम कहते हैं, प्रोनाउंसिएशन उसका होगा लाइक दैट, फ्लेम, इस तरह से आप उसको प्रोनाउंस करोगे। तो इट कंटेन्स द फ्लेम और म्यूकस, वो प्रेजेंट होता है वेट कफ के अंदर कि जो नॉर्मल कफ की कंडीशन है। बट जब सूखी खांसी होती है, व्हेन देयर इज ए ड्राई कफ, देन देयर इज नो एनी फ्लेम और म्यूकस। तो समझो कि आप कोई डिफरेंस लिखते हैं कि नॉर्मल वर्सेस ड्राई कफ, तो डिफरेंस यही है कि इसके अंदर नॉट प्रोड्यूस एनी म्यूकस और फ्लेम। फॉर मैनी पीपल अ ड्राई कफ इज वर्स एट नाइट। बहुत सारे लोगों को जो ड्राई कफ की जो कंडीशन है, सूखी खांसी की जो कंडीशन है, वो रात में बहुत ही खराब होती है एंड कैन बी कोज बाय myriad ऑफ कंडीशंस।
both respiratory and non-respiratory, from allergies to asthma और acid reflux। अब सूखी खांसी होने के बहुत सारे कारण हैं। सबसे पहले आपने ये जान लिया कि व्हाट इज ड्राई कफ, सूखी खांसी के बारे में आपने जान लिया। फिर ये कंडीशन जो है वो नाइट के अंदर, रात में ये कंडीशन जो है वो काफ़ी ख़राब रहती है पेशेंट के लिए, और उसके जो कुछ कारण है कि रेस्पिरेटरी रीज़न भी है, नॉन रेस्पिरेटरी रीज़न भी है, एज वेल एज आपको समझो कि एलर्जी है, अस्थमा है, तो वह सभी रीजंस मिलाकर तैयार होता है ये प्रॉब्लम ड्राई कफ का, कि जो हम कहते हैं सूखी खांसी। तो ये पॉइंट आप खास याद रखो कि सूखी खांसी के अंदर ये पॉइंट एक मेन इंपॉर्टेंट आपके लिए, कि ड्राई मीन्स नॉट प्रोड्यूस एनी म्यूकस, बिकॉज म्यूकस और फ्लेम जब ऐड होता है तो वो कफ बन जाता है कि जो नॉर्मल है, बट जब ड्राई कफ की बात हो रही है तो उसका मतलब है नॉट प्रोड्यूस एनी म्यूकस। और रात को ये कंडीशन काफ़ी ख़राब रहती है पेशेंट के लिए। रेस्पिरेटरी रीज़न भी है एंड ऑल्सो द नॉन रेस्पिरेटरी, एलर्जी के कारण भी हो सकता है, अस्थमा और एसिड रिफ्लक्स, कि जिसको हम कहते हैं GERD, गैस्ट्रो इसोफेगियल रिफ्लक्स डिसीज। की GERD पर भी हमारा एक लेक्चर है, आप जरूर से चेक कर सकते हैं, फार्मारॉक्स की चैनल पे मिल जाएगा आपको, रिगार्डिंग द GERD, कि जो हमारे GI ट्रैक रिलेटेड प्रॉब्लम है। तो सूखी खांसी होने के कारण रीजंस हम देखें कि ड्राई कफ में कोज बाय अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, कि जो हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक है उसका जो ऊपर का ये जो पोर्शन है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक, तो वहाँ का जो इन्फेक्शन है उसके कारण, जैसे कि कॉमन कोल्ड, कि समझो कि आपको कोल्ड की कंडीशन हुई थी तो उस वक्त ये सूखी खांसी हो सकती है। एलर्जीज के कारण, रेस्पिरेटरी ट्रैक इरिटेंट सच एज डस्ट, कि समझो कि आपको डस्ट की एलर्जी है, इफ़ यू हैव ए एलर्जी ऑफ डस्ट, स्मोक, कई लोगों को जब कोई धुआं होता है, स्मोक होता है, फॉग होता है, उसके कारण भी खांसी होती है, एयर पॉल्यूशन एंड चेंज इन ए टेम्परेचर। So these are the main major causes. These are the main major causes for the dry cough. ड्राई कफ के लिए जो हम कहें कि मेजर कोजेस, मेन मेजर रीजन या फिर कोजेस, पैथोफिजियोलॉजी या फिर फार्मास्यूटिकली जो है, फार्माकोलॉजिकल लैंग्वेज में हम उसको कहते हैं कोजेस। बट नॉर्मली हम देखें तो जो रीजंस है, कोजेस का मतलब होता है रीजन, होने के कारण। तो रीजंस आर मेनली द डस्ट, स्मोक, एयर पॉल्यूशन, चेंज इन टेम्परेचर, एज वेल एज द कॉमन कोल्ड एंड द इंस्पेक्शन ऑफ ए अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक। अदर रीजंस आर पोस्ट नजल ड्रिप, अस्थमा, एसिड रिफ्लक्स, कि जिसको हम कहते हैं गैस्ट्रो इसोफेगियल रिफ्लक्स disease, it means GERD. Here is that G, this is E, R and D. GERD. Viral infections like cold and flu, coronavirus, allergies and environmental irritants, कि जो अभी जो लेटेस्ट रिसर्च के अकॉर्डिंग टू जो कोरोना वायरस के अंदर कि जो कहा जाता है कोविड-19, तो उसके अंदर भी जो खांसी का जो प्रकार है वो है ड्राई कफ। उसके अंदर भी जो खांसी का जो प्रकार है वो सिम्टम्स के अंदर आपने देखा होगा कि कोरोना वायरस के साइन एंड सिम्टम्स के अंदर भी ये सूखी खांसी आपने देखा होगा। तो कोरोना वायरस जब किसी को होता है, कोविड-19 डिसीज, तो उसके कारण भी सूखी खांसी हो सकती है। एज वेल एज एसिड रिफ्लक्स है, एलर्जीज, एनवायरमेंटल के जो इरिटेंट्स की जो हमें आगे देखा कि एयर पॉल्यूशन है, डस्ट है, स्मोक है, उसके कारण भी तुरंत जो जिन लोगों को एलर्जीज होते हैं इस टाइप के एनवायरमेंट की, तो तुरंत उनको सूखी खांसी होना स्टार्ट हो जाता है। तो उसके सिम्टम्स हम देखें तो
नेजिंग टिकल इन द एयरवेज, एयरवेज के अंदर आपको टिकल मतलब कि थोड़ा बहुत अनकंफर्टेबल फील होता है, एयरवे जो है वो इजीली पास आउट नहीं होता आपका। देन नो म्यूकस इज एसोसिएटेड विथ कफ, कफ के अंदर नो म्यूकस एसोसिएटेड, कि म्यूकस नहीं होगा फिर भी आपको खांसी होती है। द कफ साउंड्स द ड्राई, जब आपको खांसी होती है उस वक्त उसका जो साउंड है वो होता है ड्राई, इट साउंड्स लाइक ए ड्राई, सो दैट कन्फर्म्स यू हैव ए ड्राई कफ। मे गेट वर्स एट नाइट एंड इम्पैक्ट स्लीप क्वालिटी, अब समझो कि रात को आप सो जाते हैं एंड सोने के बाद आपको कंटिन्यूसली इस तरह से खांसी आती है और वो भी सूखी खांसी, तो कंडीशन ऐसी बनेगी कि आप अच्छे से सो नहीं पाओगे। इट विल डिस्टर्ब योर स्लीप साइकिल एज वेल एज इट विल इम्पैक्ट ऑन द क्वालिटी ऑफ स्लीप ऑल्सो। फिर क्या होता है कि फॉर ए ड्राई कफ द एम इज टू रिड्यूस द कफ सिम्टम्स एंड टू आइडेंटिफाई एंड ट्रीट द अंडरलाइंग कोज ऑफ द ड्राई कफ। अब जब आपको ड्राई कफ को ट्रीट करना है तो ट्रीट करने के लिए सबसे पहले जरूरी होते हैं उसके सिम्टम्स जानना, कि कौन से सिम्टम्स कौन से रीज़न के कारण ये हुआ है। तो फॉर ए ड्राई कफ द मेन एम इज टू रिड्यूस द कफ, आवर फर्स्ट टारगेट इज टू रिड्यूस द कफ फ्रॉम द पेशेंट एंड ऑल्सो इट्स सिम्टम्स, टू आइडेंटिफाई एंड ट्रीट द अंडरलाइंग कोज ऑफ द ड्राई कफ, की जो कोज थे उसको आपको आइडेंटिफाई करने होंगे कि कौन से रीज़न के कारण ये पर्सन को सूखी खांसी हो रही है। अब वो रीजंस आप एक बार जान लेंगे तो उसके बाद क्या है कि वंस यू हैव अंडरस्टैंड द रीजन देन यू कैन डू द प्रॉपर ट्रीटमेंट ऑफ दैट पर्टिकुलर पर्सन। तो ये है ड्राई कफ के सिम्टम्स एंड किस तरह से हम उसको ट्रीट कर सकते हैं। तो जानने हैं हमें मेडिसिन के बारे में। तो कफ सप्रेसेंट, कि जो कफ को सप्रेस करते हैं वैसे मेडिसिन सबसे ज़्यादा प्रीफर है और जिसके अंदर फॉल्कोडिन और डेक्स्ट्रोमिथोर्फान। तो डेक्स्ट्रोमिथोर्फान इज़ वेरी वेरी पॉपुलर फॉर ड्राई कफ, इट इज़ ए वेरी पॉपुलर तो है बिकॉज इट इज़ इफेक्टिव, कि जो भी पर्सन्स को ड्राई कफ है उनके लिए ये जो मेडिसिन है डेक्स्ट्रोमिथोर्फान इज़ वेरी वेरी पॉपुलर टू ट्रीट द कंडीशन ऑफ ए ड्राई कफ। दे मे यूज टू रिड्यूस द अर्ज टू कफ, सप्रेस करेंगे मतलब कि जैसे हम समझो कि ये कोई ग्राफ देख रहे हैं तो ये यहाँ पे कफ की कंडीशन यहाँ पे हमने लिखा है टाइम, तो समझो कि शुरुआत में इतना हाई लेवल था तो धीरे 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 डिक्रीज होके कफ जो है वो आगे जाके ज़ीरो हो जाएगा, मतलब कि इट विल बी रिड्यूस और इट विल बी सप्रेस द प्रोडक्शन ऑफ कफ, की कफ जो प्रोड्यूस होता है उसको बंद करा देंगे, कि जो एलर्जी के कारण हुआ है या फिर किसी कोई अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शंस के कारण हुआ है तो वो सभी को प्रॉपर क्योर करने का काम करेगा ये मेडिसिन, और वो पॉपुलर है डेक्स्ट्रोमिथोर्फान। और उसके ड्राई कफ सिरप्स की जो कहा जाता है, यहाँ पे भी लिखा है ड्राई कफ के लिए कफ सिरप, और उसके अंदर स्पेशल ये जो ड्रग लिखी है डेक्स्ट्रोमिथोर्फान, सूदिंग इफेक्ट एंड रिलीव्स परसिस्टेंट कफ, कि कफ को वो रिलीव्स कर देती है एंड प्रॉपर आपकी ट्रीटमेंट करती है। कुछ ऐसे भी प्रोडक्ट है कि जिसके अंदर अल्कोहल नहीं रहता, अल्कोहल फ्री, शुगर फ्री, मेंथोल और लेमन फ्लेवर, तो वो डिपेंड करता है फॉर्मुलेशंस के ऊपर और मैन्युफैक्चरर्स के ऊपर। बट आपका जो मेन टारगेट होता है ये मेन तो ड्रग की, आप जब कंपोजिशन देखते हैं तो ये चेक करना जरूरी है कि इट मस्ट कंटेन द डेक्स्ट्रोमिथोर्फान बिकॉज इट इज़ ए वेरी पॉपुलर एज वेल एज द इफेक्टिव फॉर ड्राई कफ। उसके अलावा आपने ये सब तो चेक देखा ही होगा कि जो स्ट्रेप्सिल्स हैं एज वेल एज विक्स, हॉल्स वगैरह क्या है, दे कॉल ए कॉफ
drops. These are one type of medicated chocolates. कि जैसे हम कोई चॉकलेट या टॉफी खाते हैं वैसा ही है, बट दे आर medicated. That are a medicated and they called lozenges or cup drop because they are made like a tablet. They are one type of tablet, but we chew or we swallow its juice in our body. कि जैसे कि हम कोई चॉकलेट या टॉफ़ी खाते तो उस वक्त कैसे उसको जो है हमारे ओरल कैविटी के अंदर चबाते हैं अच्छे से, उसका जो रस निकलता है उसको हम निगल जाते हैं और वो हमें काफ़ी रिलीफ देता है, एज वेल एज थ्रॉट एज वेल एज हमारे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक को. तो दिस ऑफन इंक्लूड्स द इंग्रेडिएंट्स लाइक, इसके अंदर इंग्रेडिएंट कौन से होते, तो हनी, दे कंटेन्स द हनी, मैंथॉल, तुलसी, जिंजर, यूकेलिप्टस एंड some also contain the drug like dextromethorphan. Here we can see dextromethorphan HBr strepsils for specially dry cough. 5 mg lozenges contain the antitussive. तो ये जो lozenges है strepsils की बहुत ही फेमस है और they are also the very very effective. They are also the very very effective because they contain the dextromethorphan. अगर आपको हर्बल्स में जाना है तो ये भी ऑप्शन है आपके पास, हनी, मैंथॉल, तुलसी की जिसको हम कहते हैं होली बसिल, जिंजर, अदरक जो हिंदी में उसको अदरक कहते हैं हम, यूकेलिप्टस वगैरह. तो ये सब भी ऑप्शन है कि लाइक हॉल्स, तो उसके अंदर भी ट्रिपल सूदिंग एक्शन की जिसके अंदर मैंथॉल वगैरह मेन है. इसके अलावा जो कॉफ ड्रॉप्स है कंटेनिंग द मैंथॉल एज वेल एज हनी, जिंजर्स, बहुत सारे अलग अलग फ्लेवर्स के विक्स के भी अवेलेबल है कि वो भी काम करते हैं टू रिलीव फ्रॉम द ड्राई कॉफ, कि जो कॉफ ड्रॉप्स और लॉजेंजेस यूज फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कॉफ. उसके अलावा जो कॉफ सप्रेसेंट्स के अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फान तो है ही, उसके साथ मेनली इम्पोर्टेंट है कि ये जो है रिड्यूस करता है कफ के रिफ्लेक्सिस एंड जो स्ट्रॉन्गर कफ मेडिकेशंस होते हैं वो भी कई बार ज़रूरी होते हैं कि जो हम आगे जानते कि कफ सप्रेसेंट के अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फान जो है वो ओवर द काउंटर मेडिकेशन से यूजुअली इंक्लूड एन इंग्रेडिएंट डेक्स्ट्रोमेथोर्फान, कि उसके अंदर मेनली जो इंग्रेडिएंट है वो है डेक्स्ट्रोमेथोर्फान. उसके अलावा हम दूसरे ऐसे कॉफ सिरप्स देखे, टैबलेट्स भी देखे कि लाइक एसिटामिनोफेन है, एम्ब्रोक्सोल HCl, डेक्स्ट्रोमेथोर्फान, गुएफेंसिन, फिनाइलेफ्रिन, स्यूडो एफेड्रिन. तो ये सब आप देखेंगे कि यहाँ पे जो 60 ml की जो बॉटल है RX ओनली कि प्रिस्क्रिप्शन वाले है कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फान है उसके अंदर, साथ में फिनाइलेफ्रिन है, देन क्लोरफिनाइरामाइन मेलेट है, फिर ये वाली सिरप है जिसके अंदर एम्ब्रोक्सोल HCl है, लिवोसाल्ब्यूटामॉल एंड गुएफेंसिन सिरप. के समझो कि आपको डेक्स्ट्रोमेथोर्फान से तो क्योर हो ही जाता है, बट समझो कि उससे क्योर नहीं रहा तो कॉम्बिनेशन वाले भी कफ सिरप्स अवेलेबल है कि जो ड्राई कफ के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं. फर्स्ट टारगेट तो यही रहेगा कि आपको समझो कि प्लेन डेक्स्ट्रोमेथोर्फान का कफ सिरप मिलता है. इवन आप PHC सेंटर्स होते हैं, CHC सेंटर्स, वहाँ पे भी समझो कि आप हेल्थ चेकअप के लिए जाते हैं तो वहाँ से भी आपको इस टाइप के ड्राई कफ के सिरप्स वगैरह मिल जाते हैं. तो ये थे ड्राई सिरप्स, ड्राई कफ के लिए स्पेशली कफ सिरप्स एंड टैबलेट्स, कि इसके टैबलेट्स डोजेस फॉर्म भी अवेलेबल होते हैं. एसिटामिनोफेन कि जिसको हम पैरासीटामोल कहते हैं, तो ये भी कॉम्बिनेशन में होता है कई बार टू ट्रीट द कंडीशन ऑफ ड्राई कफ. अब हम कुछ जानते हैं कि जो होम रेमेडीज है कि मेडिसिन तो है ही, बट समझो कि आप घर पे भी कुछ ऐसे नुस्खे वगैरह होते हैं उससे भी ये खांसी जो है वो बंद हो जाती है. स्टॉप द ड्राई कफ एट
योर होम। तो मेंथॉल के कफ ड्रॉप्स तो है ही, उसके अलावा ह्यूमिडिफायर, अ मशीन दैट एड्स मॉइस्चर टू द एयर, कि कई बार जब एयर जो है वो ड्राई होती है, व्हेन द एयर इज ड्राई ऑल्सो कोज ड्राई कफ, कि सूखी खांसी कई बार आपको जब काफ़ी ड्राई एटमॉस्फेयर होता है उस वक्त हो सकती है। तो ह्यूमिडिफायर क्या करेगा, ऐड करेगा मॉइस्चर टू द एयर, तो उसके कारण भी आपका जो है वो ड्राई कफ कंट्रोल में आ सकता है। नेक्स्ट इज सूप ले सकते हैं आप, जो गरम सूप्स पीते हैं, कि लाइक आपको जो भी टाइप के अच्छे पसंद हो, कि स्वीट कॉर्न सूप हो फिर, या फिर आपको टोमेटो सूप पसंद है, देन जो मंचूरियन टाइप के जो सूप्स आते हैं वो पसंद है तो वो भी आप ले सकते हैं। फिर ब्रॉथ, टी, जैसे जो हॉट बेवरेजेस की हम बात कहते हैं, वो हॉट बेवरेजेस आप जरूर से ट्राई करिए, उससे भी आपका ड्राई कफ काफ़ी क्योर हो जाएगा। अवॉइड द इरिटेंट्स, कि समझे कि आपको डस्ट की एलर्जी है, स्मोक की एलर्जी है, एनवायरमेंटल पॉल्यूशंस की एलर्जी से, तो उससे आप थोड़ा दूर रहिए तो भी आपको फ़ायदा होगा। खुली हवा में आप थोड़ा एक्सरसाइज करिए, समझो कि काफ़ी जब अच्छी एयर हो, खुली हवा है, ऐसी जगह पे जाए, अच्छे से आप आपका माइंड फ्रेश करिए। देन जो हनी है, कि जिसको हम हिंदी में शहद कहते हैं, उसको भी आप ट्राई कर सकते हैं। गार्गलिंग करिए सॉल्ट वाटर से, कि जैसे हम सुबह गार्गल्स करते हैं, कि आप पानी के अंदर वाटर प्लस सॉल्ट का मिक्सचर बनाएं, उसको थोड़ा सा गर्म करिए, हीट लिटल बिट, थोड़ा सा गुनगुना जैसे पानी होता है वैसा करिए, और फिर उससे आप जो है वो आपका थ्रॉट है उसको गार्गल कीजिए, तो उससे भी ड्राई कफ में काफ़ी रिलीफ होती है। देन हर्ब्स, कि जैसे अभी हमने देखा कि ये टर्मेरिक है, वसा का पत्ती, की जिसको हम कहते हैं अडुलसा, आधा थोड़ा वसी का, तुलसी पत्र, जिंजर, वो काफ़ी इफ़ेक्टिव है फॉर ड्राई कफ। उसके अलावा समझे कि मल्टीविटामिन या फिर विटामिन सप्लीमेंट्स भी आप ले सकते हैं, कि अगर आपकी इम्यूनिटी वगैरह कम है। तो ये है मेन मेडिसिन्स एंड द होम रेमेडीज टू ट्रीट द कंडीशन ऑफ ए ड्राई कफ। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर से उसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, और फार्मर ऑक्स का व्हाट्सएप ग्रुप तो ज़रूर से ज्वाइन करिए। ये है हमारा व्हाट्सएप ग्रुप का नंबर 9426180836। आपका नाम लिखिए एंड सिटी नेम लिख के व्हाट्सएप करिए, तो आपको ज्वाइनिंग के लिए इंस्ट्रक्शन दे दी जाएगी। चैनल को तो सब्सक्राइब करना ही है, और मोबाइल ऐप भी आपको यूज़ करना है। अब एंड्रॉयड ऐप है गूगल प्ले स्टोर पर, एंड एप्पल आईफोन ऐप है ऐप स्टोर के ऊपर। सो लिंक्स हमने दे दी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। एक्सेस करिए स्टडी मटेरियल, टेस्ट सीरीज एंड द वीडियो लेक्चर फॉर GPAT, NIPER, DIN, pharmacist exam. So get this all facilities on the app PharmerOx. Download the app PharmerOx Android application on Google Play, Apple iPhone app on App Store. So good luck and all the best.